नाज़रीन, आज हम आपको बताएंगे 125 चैन का एडजस्ट करने का तरीका। सबसे पहले आपने ये जो 22 नंबर का नट है इसे नीचे की तरफ ढीला करना है ऐसे। उसके बाद परली साइड पर आ जाना है। फिर आपने ये देखना है ये चैन ये बहुत ढीला हुआ पड़ा है, तो इसे इस तरह से चेक करना है। इसने इधर आना होता है, ये चेक करना है लूज़ हुआ पड़ा। तो इसके बाद इधर से आपने इसकी अलाइनमेंट करनी है। तो फिर आपने ये टक इस टक के ये देख रहे आपने इसके बराबर रखना होता है ये चैन। ये फिर आगे से देखे चैन टाइट हुआ पड़ा है, ये चेक करें। तो फिर पतली तरफ आ जाना। फिर ये देखना वो सामने से टक इसका टक देखिए ये बहुत आगे पीछे हुआ पड़ा है, तो इसे ढीला करके इसे इसके बराबर लाना होता है। जब आप देख रहे हैं इसकी चैन की अलाइनमेंट फुल हो चुकी है, फिर आपने ये सेंटर वाला एक्सल का ब्रेक दबाकर नट टाइट करना है इस तरह से। से टाइट करना, ये लूज हो गए पड़े थे इस तरह से। तो फिर ये परला भी अब देख रहे चैन टाइट हुआ पड़ा है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आपके लिए लेकर आएंगे मोटरसाइकिल के मुतालिक अच्छी वीडियो।